औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो नहायत ही रहम वाला है। आज का मौजू उन लोगों के लिए है जिन लोगों को खांसी बलगम की हो गई है, बलगम की खांसी है और कफ़ ज़्यादा आ रहा। तो कफ़ जिन्हें ज़्यादा आ रहा उनके लिए ये आयुर्वेदिक सिरप है। ये आयुर्वेदिक सिरप है। अगर कफ़ वाली खांसी है, ये सर्दी वाली खांसी है, तो इस सिरप को लें। और जो एलोपैथिक सिरप आते हैं और ये आयुर्वेदिक सिरप है। ये किसी भी बच्चे को दे दो, कैसे भी दे दो, इसमें कोई अल्कोहल नहीं होता। शुद्ध आयुर्वेदिक सिरप है ये। और आयुर्वेदिक दवाइयों का अपना एक रिजल्ट है, अपना एक स्थान है आयुर्वेदिक दवा का। तो आयुर्वेदिक दवा एक तो यह है कि किसी भी मामले में नुकसान नहीं देती सिवा फ़ायदे के। दूसरा ये है, अगर कफ़ आ रहा, अगर खांसी उठ रही है ज़्यादा, तो ये बच्चों को भी दे सकते हैं, बड़ों को भी दे सकते हैं। किसी भी उम्र वाले को ये सिरप इस्तेमाल कर सकता है। और अगर दमे की बीमारी है, सांस फूल रही है, या वैसे कोई और ज़्यादा दिक्कत हो गई है, फेफड़ों में दिक्कत है, फेफड़ों में पानी भर गया, या और कोई दिक्कत है इस तरीके की, तो फिर संपर्क करें। तो हम ये पाउडर फॉर्म में दवा बनाते हैं। ये खांसी के लिए है, ये दवा खांसी के लिए है। जिनकी सांस फूल रही है, दमा बहुत दिन से है और सांस फूलती रह रही है, जिन्हें दिक्कत बहुत हो रही है, उनके लिए है। तो ये दवा आपको 1 चम्मच सुबह, 1 चम्मच शाम खानी है। संपर्क करें इब्राहिम अलवी, मोहल्ला जोगी नवादा, पुराना शहर बरेली, बड़े कब्रिस्तान के पास। अस्सलाम वालेकुम।